जी फ्रेंड, ये देख सकते हैं, अभी हम आपको टायर लगाने का तरीका बताएंगे। अभी हमने इसका पंचर लगाया है, ये पंचर था ये टायर। ये भी टाइट करेगा जदीद तरीके से, जो आपको जदीद तरीका आजकल निकला हुआ है उसे टाइट करेंगे, हाथ से टाइट नहीं करेंगे अब हम। ठीक है, ये देखने आपने देखते जाना है। ये जैक है, अगर नीचे चला गया जैक आपने उठा लेना है। ये देखें, ये जैक लगा हुआ है नीचे। ओह, वीडियो बन रही जी, वीडियो आपने देखते जाना है फ्रेंड्स। बिल्कुल आसान तरीका है कि आप घर बैठे खुद ही खोल सकते हैं, जैक लगाकर खुद ही आप खोल सकते हैं। ठीक है, अभी ये हमारे पास गन है, ये देखिए, इसके साथ अभी हम टाइट करेंगे। ये टाइट करने का क्या तरीका कार, ये अभी आपको सामने शेयर करेंगे। ठीक है, ये देखें, एक इस तरफ करेंगे तो ये खोलेगा, इस तरफ करेंगे तो ये टाइट होगा। ये देखें, ये ऊपर नंबर भी लिखे हुए हैं। ये भाई अभी आपके सामने करेंगे काम। गोटी ले लेनी है। आपने देखते जाना है अभी होता क्या है। आधे घंटे का काम आप 2 मिनट में कर सकते हैं। यकीनन आपने देखा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है लाइक किया करें ज़रूर, बस हमें लाइक चाहिए। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।